हे गाइस, मेरा भाई नवीन आप देख रहे नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 10 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं करता, साउंड प्राप्त नहीं होता, तो इस तरह की प्रॉब्लम को आज हम सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करिएगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाइएगा। तो यहाँ पे आपको साउंड्स मोड में 3 ऑप्शन शो करते, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो देखिए अभी हमारे फ़ोन में तो रिंगिंग चल रहा है, तो यहाँ पे आप हमेशा रिंगिंग वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट कर दीजिएगा। इससे होता क्या है कि आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह प्राप्त होता है तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड भी शो करता है। तो आप हमेशा यहाँ पे रिंगिंग ही कर दीजिएगा एंड उसके बाद आप यहाँ से मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम देखिए, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट नहीं होगी तो आप यहाँ से रिंगटोन सेट कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए हैप्टिक्स एंड टोन्स का ऑप्शन दिया जाता है, तो यहाँ से आप टच साउंड को ऑन कर सकते। डायल पे टोन को देखिए, यहाँ से आप बहुत ही आसानी तरीके से यूज़ कर सकते। तो इस टाइप से आप साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते। तो गाइस ये होता है आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।